हेलो दोस्तों, कैसे आप सब। आशा करता हूँ कि ठीक ठाक होंगे, बढ़िया होंगे। तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी ऑल कर दीजिएगा, क्योंकि मैं बहुत ही अच्छा नॉलेज देने वाला हूँ इस वीडियो में। तो पूरा देखते रहे अंत तक। तो इसमें क्या हुआ था फ्रेंड्स, तो मतलब इसमें इंजन ऑयल बिल्कुल भी है नहीं था, उसी हिसाब से चलाई जा रहा था। फिर अचानक एक इंजन से साउंड आने लगा, ठीक है। तो कैम रॉकर का साउंड आने लगा है, ठीक है। उसके बाद उन्होंने जब साउंड आने लगा उसके बाद ही उन्होंने मोबिल को भी चेक नहीं किया, कुछ भी नहीं किया। फिर अपने भी चलाया जा रहा था गाड़ी को, 40 मिनट तक गाड़ी को चलाया जा रहा। फिर क्या हुआ, अचानक से और भी आवाज आने लगा और इंजन हीट होने लगा, ठीक है। तो उसी हिसाब से चलाया जा रहा था। फिर मेरे पास लाया, तो मेरे पास ही लाने के लिए उन्होंने कुछ भी नहीं किया, तो मेरे से कांटेक्ट भी नहीं किया। अगर कांटेक्ट करता तो मैं उससे कह देता कि इसमें इंजन ऑयल डाल देना। तो उन्होंने कांटेक्ट भी नहीं किया मेरे साथ। 40 मिनट तक ऐसे ही गाड़ी चलाया इंजन से आवाज आने के बाद। तो दोस्तों इसमें क्या हुआ था, चलिए एक बार मैं इंजन को स्टार्ट करके दिखा देता हूँ कौन सा साउंड है और किस तरीके से साउंड आ रहा है इसमें, ठीक है। तो मैंने खोला था, कल रात को आया है मेरे पास। इसमें इंजन ऑयल बिल्कुल भी है नहीं था, और जब मैं ट्रेन किया तो बिल्कुल भी नहीं लिखना। फिर उन्होंने कहा कि इसमें इंजन ऑयल डाल दो। मैंने भी उनसे कहा कि इंजन ऑयल डालने से सिर्फ नहीं होगा, इसका इंजन का काम हो गया है, मतलब इंजन का काम करवाना ही पड़ेगा अभी, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आप देख लेते हैं एक बार। इंजन ऑयल मैंने डाला था इसमें, बिल्कुल नया निकलेगा इंजन ऑयल, इसमें से बिल्कुल नया निकलेगा। तो मैं उसको निकालूंगा और आप लोगों को पहले एक बार इंजन का साउंड सुना देते हैं, कैसा हालत हो गया इस गाड़ी का, ठीक है। तो दोस्तों सुन पा रहे हो, जैसे कि सुन लो फ्रेंड्स, ये आइडियल कंडीशन में है। और जब हम एक्सीलेटर दे रहे हैं, एक्सीलेटर बढ़िया से भी नहीं ले रहा है, ठीक है। और इसका फाइल स्मोक एक बार देख सकते हो, इसका फाइल स्मोक जो है देख पा रहे हो, इसका फाइल। तो दोस्तों इसका इंजन का साउंड जैसे भी सुन पा रहे हो, ठीक है। ये है आइडियल कंडीशन में। तो दोस्तों ये स्टार्ट होने में भी काफी दिक्कत कर रहा है अभी। तो कल तो क्या हो रहा था, इंजन का साउंड काफी ज्यादा आ रहा था, पर स्टार्ट हो रहा था, धीरे धीरे आ रहा था बंदा, ठीक है। तो दोस्तों आप लोगों को बस यही समझाना चाहता हूँ कि अगर इंजन से ऐसे नॉइज आता है या तो इंजन का साउंड ऐसा हो जाता है, तो आप लोग जरूर तुरंत अगर कहीं पे गैरेज मिले तो वहां पे दिखा लो, या तो जिसके पास आप काम करवाते हो वहां पे एक बार फोन करके पूछ लो कि मेरे इंजन से ऐसे आवाज आने लग रहा है, तो क्या करना चाहिए, ठीक है। तो वही सोल्यूशन दे देगा आप लोगों को फ्रेंड्स, ठीक है दोस्तों। तो आप लोगों को ऐसा कुछ भी नहीं करना है, आप लोगों को भी थोड़ा सा सतर्क रहना चाहिए, ठीक है। समझना चाहिए बात को कि क्या होने जा रहा है, कि क्या हो सकता है, ठीक है। तो चलिए, क्या होगा, खर्चा तो हो ही गया। आप खोल के देख लेते हैं कितना खर्चा आ सकता है और इंजन से क्या क्या डैमेज हो गया है, ठीक है। इंजन में क्या क्या डैमेज हुआ वो भी हम देख लेते हैं एक बार। तो दोस्तों जैसे कि देख पा रहे हो, हमने टॉप कवर को खोल दिया। दोबारा खोलने के बाद जो मैं प्रॉब्लम देख पा रहा हूँ, एक तो है ये जो रॉकर है, जैसे कि देख पा रहे हो ये रॉकर खराब हो गया बिल्कुल। यहाँ से जो केज बेयरिंग होता है ना फ्रेंड्स, केज बेयरिंग हमारा खराब हो गया बिल्कुल। तो इसका ही ज्यादा आवाज आ रहा है, साउंड आ रहा है, ठीक है। तो इसका ही काफी ज्यादा नॉइज है। तो और भी खोलेंगे, देखेंगे और क्या खराबी है। तो ये सही लग रहा है, ज्यादा कुछ खराबी नहीं हुआ। ये इनलेट वाला, एग्जॉस्ट वाला ज्यादा खराब हो गया फ्रेंड्स, ठीक है। एग्जॉस्ट वाला ज्यादा खराब है। तो चलिए और ज्यादा खोलते हैं, खोल के देखते हैं कि रॉकर तो खराब हो गया, कैम खराब हुआ है या नहीं, वो हम चेक कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए और भी खोल लेते हैं। तो क्या हो रहा है फ्रेंड्स, एक्सीलेटर जब हम दे रहे हैं तो बड़े से पिकअप नहीं बन पा रहा है ना, तो इस वजह से तो इसका जो एग्जॉस्ट वाला वाल्व है वो ठीक से काम नहीं कर पा रहा है, ठीक है। तो इसको दबा नहीं पा रहा है बढ़िया से, तो इस वजह से क्या हो रहा है फ्रेंड्स, जो अंदर का गैस होता है ना वो बढ़िया से नहीं निकल पा रहा है। तो उस वजह से क्या रहा, पिकअप नहीं बन पा रहा है बढ़िया से, ठीक है। तो पूरा खोल लेते हैं हम, ठीक है। तो खोलने के बाद देखते हैं और क्या खराब है। तो दोस्तों देख पा रहे हो, जैसे कि तीनों बोल्ट खोलना भी बाकी है और एक को पूरा पहले निकाल दिया था, क्योंकि इसको ढीला करना था, ठीक है। तो इसको ढीला करने के लिए एक स्टैक को पूरा हमको खोलना होगा, तभी ये टूल्स इस पर आएगा, ठीक है। तो अब चारों को खोल लेते हैं, ठीक है। खोलने के बाद फिर हम दिखाएंगे क्या है। देख पा रहे हो फ्रेंड्स, ऐसे होता है स्टैक, ठीक है। चलिए आप क्या करते हैं, इसको उठाते हैं, ठीक है। कुछ इस तरीके से उठाएंगे इसको,
देख पा रहे हो, ऐसे ऐसे हिला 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 के उठ जाएगा। ठीक है, और दोस्तों इसके अंदर में 2 बूश होता है, वो भी मैं दिखाऊंगा। जैसे कि देख पा रहे हो बाहर आ रहा है हमारा डायमंड, देख पा रहे हो 2 बूश है, एक ये और एक ये इस कोने में। ठीक है, 2 बूश होता है फ्रेंड्स। ठीक है, इनको ध्यान में रखना चाहिए क्योंकि ये निकल जाता है। तो दोस्तों देख पा रहे हो जैसे कि इन दोनों को मतलब अभी खोलना बाकी है, जब इसको खोलूंगा तभी ये हेड बाहर आएगा, तभी आएगा, नहीं तो आएगा नहीं। अरे कितना क्या है ये, पता नहीं क्या है ये, चलिए जो भी है। तो दोस्तों ये जो स्टैक देख पा रहे हो, स्टैक पर कोई भी वर्षन नहीं होता। ठीक है, तो जो कि इन दोनों यहाँ पर लगा हुआ था। ठीक है, अब सिलेंडर को हेड को बाहर निकाल लेते हैं, कुछ आराम से आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। तो देख पा रहे हो जैसे कि आ गया, और ठीक है चलिए इसको शायद कर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बाद में देखेंगे। सिलेंडर निकालने के लिए हमको ये चेन पैड बाहर करना होगा, बढ़िया से कर लेंगे। चलिए चेन पैड, बुश को भी निकाल लेते आराम से, ये बुश रह गया, चलिए इसको भी निकाल लेते, कोई दिक्कत नहीं है। आ गया, देख पा रहे हो फ्रेंड्स, सिलेंडर भी बाहर आ गया हमारा, ये बुश है, बुश को निकाल लेंगे बाद में। चलिए अब हो गया। तो दोस्तों जैसे कि देख पा रहे हो क्लच चेम्बर खोल दिया है, इंजन हाफ इंजन को खोल दिया। ठीक है, हेड सिलेंडर, और जो मैं दिक्कत देख रहा हूँ इस गाड़ी का, तो क्या क्या काम होने वाला है मैं बता देता हूँ फ्रेंड्स। देखिए कैम का रोकर का बात कर लेते पहले। ये रोकर देख पा रहे हो बिल्कुल घिस गया है, तो इंजन से ऑयल बिल्कुल में नहीं था, देख पा रहे हो। इसका काफी ज्यादा आवाज था और इस वजह से इंजन मिसिंग भी कर रहा था, देख पा रहे हो बिल्कुल खराब हो गया। चलिए एक खराब हुआ, और ये थोड़ा सा फिर सही है, ज्यादा खराब नहीं हुआ, पर पेयर ही चेंज करना पड़ेगा, सिंगल नहीं आता, पेयर चेंज करना पड़ेगा। और ये है कैम हमारा, तो कैम देख पा रहे हो सही है, कैम में कोई परेशानी नहीं है, कैम चल जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, और ज्यादा अगर चलता तो कैम भी खराब हो जाता। ठीक है, तो हम जेन्युइन पार्ट्स लगाएंगे। ये रोकर और कैम जब भी लगाना होता है तो ओरिजिनली लगाए, ना कि लोकल लगाए, लोकल टिकता नहीं है। ठीक है, बिल्कुल खराब हो जाता है। ठीक है, वाल्व हमको करना है, पिस्टन करना है। और दोस्तों ये जो सेंटर देख पा रहे हो, हब जो देख पा रहे हो, हब हमारा खराब हो गया, बिल्कुल खराब हो गया, देख पा रहे हो जैसे कि। और सेंटर जो है, सेंटर भी बिल्कुल खराब हो गया। ठीक है, देख पा रहे हो दाग आ गया सेंटर में, सेंटर का भी काम करवाना है। और ये हाउजिन जो है, हाउजिन को प्ले हो गया, हाउजिन का भी काम करवाना है। ठीक है, ये प्ले हो गया यहाँ से, इसका भी काम होगा। ठीक है फ्रेंड्स, 25 नंबर का पिस्टन निकला है इसमें से, तो चलिए इसका काम करवा के लाते हैं खरीदिए के पास से। जैसे कि देख लिया क्या क्या खराबी था और क्या क्या चेंज होएगा। ठीक है, तो क्लच प्लेट तो चेंज ही होएगा और इतना कुछ चेंज होएगा। और दोस्तों इसमें कितना खर्चा आया है मैं बताऊंगा एंड में। ठीक है, तो काम करने दो, मैं इसका और एक पार्ट बनाऊंगा जिसका मैं बताऊंगा, उसमें इंजन फिट कैसे करना है, कैसे फिटिंग करना है, पूरा बढ़िया तरीके से मैं बताऊंगा। उसमें बताऊंगा मैं कितना खर्चा आ गया। चलिए वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक भी कर देना और इस चैनल को सब्सक्राइब करके रख लो फ्रेंड्स, क्योंकि एक अगला पार्ट आने वाला है।